بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ربي يا up.
تر صدق الله العلي مولايا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولايا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدى يا واسع الكرام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جاءت لي دعواته الأشجار ساجدة جاءت لي دعواته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الصناء كما كان حقه بعدس خدا بزرگ توئی قصہ مختصر الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا جد الحسن والحسين سامعین مکرم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ کا میزبان محمد حمزہ رفیق قادری رندھاوا لائیو نشریات پنجتنی اسلامک میڈیا کے زیر اہتمام خصوصی رمضان ٹرانسمیشن رنگ رمضان سیزن 2 لے کر حاضر خدمت ہے اللہ کریم سے دعا ہے اللہ رب العزت میرا پڑھنا آپ سبھی احباب کا سننا اپنی عظیم اور بلند بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے تلاوت کلام رحمان سے آج کے پروگرام کا آغاز ہو چکا اور پاکستان کے انتہائی خوبصورت قاری قرآن قاری القرہ زینت القرہ فخر القرہ قاری محمد عطاء المنان وارسی صاحب آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے قلب اطہر پر نازل ہونے والے قرآن پاک کی تلاوت سے ہم سب کو مستفیض فرما رہے تھے اللہ کریم قاری صاحب کی عمر میں عمل میں بے بہا برکتیں وسعتیں عطا فرمائے سامعین مکرم رنگ رمضان سیزن 2 کے اسٹوڈیو میں تشریف لائے حافظ محمد محبوب قادری صاحب آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اور محمد انیس چشتی صاحب آپ بھی تشریف لائے آپ کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں سامعین مکرم رمضان المبارک کے روزے سبھی احباب رکھ رہے ہیں اور رمضان المبارک کے روزے جو احباب رکھ رہے ہیں اور احترام رمضان کر رہے ہیں اللہ رب العزت تمام کو دارائن کی برکتیں عطا فرمائے انہی اشعار کے سائے میں اپنے اسٹوڈیو کا پہلا کلام آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں کہ مختصر سی میری کہانی ہے جو بھی ہے سب ان کی مہربانی ہے مختصر سی میری کہانی ہے جو بھی ہے سب ان کی مہربانی ہے اور جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا بس وہی میری زندگانی ہے اور نعت محبوب داور سند ہو گئی فرد اسیاں میری
मुस्तरद हो गईं, मुझसा आसी भी आगोश रहमत में है, ये तो बंदा नवाजी की हद हो गई। और अदम से लाई है हस्ती में आरजूए रसूल, कहाँ कहाँ लिए फिरती है जुस्तजूए रसूल। अजब तमाशा हो मैदान हशर में बेदम, अजब तमाशा हो मैदान हशर में बेदम, के सब हों पेशे खुदा और मैं रूबरूए रसूल। आइए सामिन ग्रामी की कदर चलते हैं अगले कलाम की जानिब और पेश करने की इसारत हासिल फरमाएंगे भाई मोहम्मद गफरान मदनी साहब। सामिन मुकर्रम चलते हैं कलाम की जानिब और पेश करने की इसारत हासिल फरमाएंगे भाई हाफिज मोहम्मद महबूब कादरी साहब। वाह क्या जू तो करम है शाहे बतहा तेरा, वाह क्या जू करम है शाहे बतहा तेरा, वह क्या जो दो करम है शाहे बतहा तेरा, नहीं सुनता
मांगने वाला तेरा नहीं सुनता ही नहीं, मांगने वाला तेरा। एक मैं कितनी मुझसे सौलाख को काफी है इशारा तेरा, मुझसे सौलाख को काफी है इशारा तेरा। फरिश्वाले तेरी शौकत का लुभ क्या जाने, फरिश्वाले तेरी शौकत का लुभ क्या जाने, है परेरा तेरा खुसरोबा पे ओढ़ता है परेरा तेरा। कब किस का है तेरा तेरा साहिबे खाना, लकब किस का है तेरा तेरा। आला हजरत मक्ते में लिखते हैं, तेरी से का जो मेरा से है और ला बेटा तेरा, जो मेरा से है और ला बेटा तेरा, नहीं सुनता वाला। माशाल्लाह सुबहानअल्लाह, बड़े ही खूबसूरत अंदाज के साथ हाफिज महबूब कादरी साहब हजूर की बारगाह पे मोहब्बतें पेश करने की इशारत हासिल फरमा रहे थे। सामईन मुकर्रम, गुफ्तगू आज हम रमज़ान मुबारक के हवाले से कर रहे हैं और रमज़ान मुबारक बखूबी जानते हैं बड़ा बरकतों वाला बड़ा रहमतों वाला महीना है। अल्लाह तबारक व ताला के जब रमज़ान के रोज़े रखे जाते हैं तो उससे ईमान की खेती सरजो शादाब होना शुरू हो जाती है
और दिलों से जंग उतरना शुरू हो जाता है। इंसान को अपने किए हुए गुनाहों की याद आना शुरू हो जाती है और वो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में मुसल्ले पर खड़ा हो या तिलावत कुरान पाक कर रहा हो या दुरूद पाक पढ़ रहा हो, तन्हाई में हो, सफ़र में हो या फिर अपने बिस्तर पर हो, उसे अपने गुनाहों की जब याद आती है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर रो रो कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इल्तजाएँ करता है, गुनाहों की माफ़ी मांगता है। हदीस मुबारक में है कि रमज़ान मुबारक का एक लफ्ज़, एक माना, एक लुगवी माना, उसका मतलब ये है कि जला डालना। अल्लाह तबारक व ताला के प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है, जिसको हज़रत सैयदुना अनस रदियल्लाहु अन्हु ने रिवायत फरमाया। आप फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि माह रमज़ान का नाम रमज़ान महज इस वजह से रखा गया है कि इसमें गुनाहों को जला दिया जाता है। और जला दिया जाना यहाँ पर मतलब मुफक्किरान इस्लाम ने और उलमा इकराम ने ये निकाला है तफसीर की कुतब में, ये आता है कि जला डालने का मतलब है मुआफ़ कर देना। तो जो भी शख्स अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर रोज़े की हालत में आका करीम अलैहिस्सलाम की ज़ात पर दुरूद पाक पढ़ता है और कसरत से कुरान पाक की तिलावत करता है और रोज़े को बासन खूबी निभाता है और किसी किस्म की कोई चुगली, कोई गीबत नहीं करता, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके गुनाहों को माफ़ कर देता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को सही मानों में रोज़े रखने की तौफीक अता फ़रमाए और बिलखसूस रमज़ान मुबारक का एहतराम करने की तौफीक अता फ़रमाए। अब हजरात जानते हैं कि मुसलमानों के रोज़े हैं और मुसलमान रोज़े की हालत में अपने कारोबार भी करते हैं, अपनी दुकानें भी खोलते हैं, जहाँ जहाँ पर फास्ट फूड की दुकानें और जहाँ जहाँ पर भी कोई खुर्दो नोश की अशिया हैं जो हम आम रूटीन में खाते और पीते हैं, आपने देखा होगा कि वो लोग मगरिब से पहले अपनी दुकानें नहीं खोलते, ज़्यादातर दुकानें मगरिब के बाद खोली जाती हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको भी इसका अजर दे, उनकी रोज़ी में, उनके माल जान औलाद में बड़ी बरकतें अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब का हामी नासिर हो। पंचतनी इस्लामिक मीडिया के ज़ेर तमाम खुसूसी रंगे रमज़ान सीज़न 2 आज का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है और आपका मेज़बान मोहम्मद हमज़ा रफ़ी कादर धावा आपसे इजाज़त तलब करता है। आखिर में चलते चलते कलाम पेश करने की इसारत हासिल फरमाएंगे भाई मोहम्मद अनीस चिश्ती साहब। अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिए, कल इंशाल्लाह फिर से मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़ व नासिर। तेरी जनाब के जैसी कोई जनाब नहीं, तेरी जनाब के जैसी कोई जनाब नहीं, तेरी जनाब के जैसी जवाब नहीं, तुला जवाब है ऐसा तेरा जवाब नहीं, बना सरा
शबाब के आगे कोई शबाब नहीं, तेरे शबाब के आगे कोई शबाब नहीं, तेरी जनाब के जैसी कोई जनाब नहीं। और खुदा जनाब नहीं, तुला जवाब है ऐसा तेरा जवाब